ناظرین روشنی ٹی وی خبرنامے میں آپ کا خیر مقدم ہے. خبرنامے کا آغاز کرتے حدیث مبارکہ سے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جو شخص نرم عادات سے محروم رہا وہ بھلائی سے محروم رہا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, پہلوان وہ شخص نہیں جو لوگوں کو بچھاڑ دے, بلکہ پہلوان وہی شخص ہے جو غصے کے وقت اپنے نفس پر قابو رکھے. آغاز کرنے سے پہلے نظر ڈالتے ہیں آج کے اہم سرخیوں پر. اپنے اپنے حلقہ اسمبلی کی مسائل کے حل کے لیے ایم ایل اے شکیل عامر, اربن ایم ایل اے بیگالہ گنیش گپتا و پی یو سی کمیٹی چیئرمین جیون ریڈی کی ریاستی وزیر ویملا پرشانت ریڈی, ایم ایل سی کے کویتا و آر ٹی سی چیئرمین پاج ریڈی کے ساتھ اجلاس کا انعقاد. ایک سو تین عرس اعلیٰ حضرت کا شہر نظام آباد میں جوش و خروش کے ساتھ انعقاد, مختلف مدارس میں دینی محفلوں کا اہتمام, کیے گئے کئی کار خیر کے کام انجام. دھان کی پیداوار میں پوری ریاست میں بانسواڑہ کو پہلا مقام حاصل, ریاستی اسمبلی اسپیکر پوچرام سے نواز اڈی, انہوں نے ورنی ایم سی میں ترقیاتی کاموں کا کیا آغاز. حضرت مولانا سید ولی اللہ قاسمی صاحب کی حیات زندگی نوجوان کے لیے مشعل راہ, نئی نسل کو ان کی حیات سے واقف کروانے کے لیے ریاستی صدر حضرت مولانا حافظ پیر شبیر احمد صاحب کے ہاتھوں سامعی رسالہ فیضان ولی اللہ کا آغاز. نندی پیٹ امیڑا برج گوداوری ندی میں راجستھان سے تعلق رکھنے والے تین نوجوان غرق, مقامی عوام نے ایک نوجوان کو کیا محفوظ, محکمہ پولیس کی جانب سے دونوں نوجوان کی تلاش جاری. ٹی آر ایس کی اسکیمات سے ایک جانب ریونت ریڈی تو دوسری جانب بنڈی سنجے بوکلاہٹ کا شکار, پی یو سی کمیٹی چیئرمین آرمن ایم ایل اے جیون ریڈی. اب بڑھتے خبروں کی تفصیل کی جانب. ماہر عالم دین, سائنسداں, ماہر نفسیات, مختلف زبانوں پر عبور رکھنے والے, ہندوستان نہیں بلکہ پوری دنیا کو اپنے علم کا شہدائی بنانے والے امام احمد رضا خان خادری رضوی رضی اللہ تعالی عنہ کے 103 عرس شریف کے موقع پر روشن ٹی وی کی جانب سے خصوصی پیشکش. اعلیٰ حضرت امام اہل سنت مجدد اعظم مولانا شاہ محمد احمد رضا خادری فاضل بریلوی علیہ رضوان فضائل و کرامات کی بنا پر مشرق و مغرب میں مشہور ہے. آپ نے اپنی تصانیف کے ذریعے علم و معروف کے ایسے دریا بہائے ہیں کہ آج بھی پوری روحانی و جوش و خروش کے ساتھ جاری ہے, اور اس سے دنیا اہل سنت کا ہر فرد سیراب ہو رہا ہے. آپ کے خاندانی حالات. حضرت مولانا شاہ سعید الدین خان رحمت اللہ علیہ, جن کا خندار کے اکابر علماء میں شمار تھا, آپ وہاں کے معزز خاندان و قبیلے کے پٹھان تھے. سلطنت مغلیہ کے دور حکومت میں سلطان محمد شاہ نادر شاہ کے ہمراہ پہلے لاہور تشریف لائے اور ایک مدت تک مناصب جلیل پر فائز رہے. اعلی حضرت انہی بزرگوں کی اولاد میں ہیں. آپ کی ولادت باسعاد. اعلی حضرت علیہ رحمہ بریلی شریف کے مقام جسولی میں 10 شوال المکرم 1272 ہجری و 14 جون 1856 عیسوی بروز ہفتہ وقت ظہر اس کاک دان عالم میں تشریف لائے. خود اعلی حضرت نے اپنا سنِ ولادت قرآن پاک کی آیت مبارک سے استخراج فرمایا, یہ وہ لوگ ہیں جن کے دلوں میں اللہ تعالیٰ نے ایمان نقش فرما دیا اور اپنی طرف سے روح کے ذریعے ان کی مدد فرمائی. اعلی حضرت کے جدید امجد نے آپ کا اسم گرامی محمد احمد رضا رکھا. آپ کے والد محترم ماجد علیہ رحمہ نے آپ کو احمد میاں سے یاد فرمایا کرتے تھے, اور
आपकी वालिदा माजिदा साहिबा प्यार व मोहब्बत से अमन मियाँ कहकर पुकारा करती थी। बशारत कबल विलादत। आला हजरत अलैहि रहमा की विलादत से पहले वालिदा माजिदा ने एक खुशगवार ख्वाब देखा और सुबह को अपने जद मोहतरम मौलाना शाह रजा अली खां साहब रहमतुल्लाह अलैह की खिदमत में हाजिर होकर ख्वाब बयान किया। आपने फरमाया, तुम्हारा ख्वाब अच्छा है, इसमें तुम्हें बशारत दी गई है कि अल्लाह ताला तुम्हें एक ऐसा फर्जन अता फरमाएगा जो बफजल ताला मशरिक व मगरिब में मशहूर होगा और उल्म व मारूफ के दरिया बहाएगा। आपकी तस्लिमा खौनी 4 साल की उम्र में मुनक्किद हुई, जिसके बाद आपने कुरान हकीम नाजिरा खत्म फरमाया। आपको बचपन ही से इल्म हासिल करने का शौक था, इसी वजह से बहुत जल्द आपका सीना उलूम से मामूर हो गया। आला हजरत अजीमुल बरकत ने इब्तदाई तालीम हासिल करने के बाद अरबी सिर्फ इल्म हासिल करने के बाद आला हजरत अजीमुल बरकत ने इब्तदाई तालीम हासिल करने के बाद अरबी जबान में कई किताबें तहरीर की। इसके बाद आप अपने वालिद माजिद हजरत फखिया जमा मुहद्दिस दौरा उल्मा अलमा शाह मोहम्मद आला हजरत अजीमुल बरकत ने इब्तदाई तालीम हासिल करने के बाद अरबी सर्फ व नोह की किताबें मौलवी गुलाम अली बेग साहब से पढ़ी। इसके बाद अपने वालिद माजिद हजरत फखिया जमा मुहद्दिस दौरा उल्मा शाह मोहम्मद नखे अली खां साहब रहमतुल्लाह अलैह की खिदमत बाबरकत में रहकर तमाम उल्म अरबिया व फनून अदबिया हदीस व फुखा और उसूल व दिगर मखौल की दरसी किताबें पढ़कर 1286 हिजरी में दस्तार फजीलत हासिल फरमाई। इस वक्त आपकी उम्र शरीफ 14 बरस की थी। एक दिन आला हजरत ने फरमाया कि बाज नावाकिफ लोग मेरे नाम के साथ हाफिज लिख देते हैं, हालांकि मैं इस लखब का अहल नहीं हूँ। इस ख्याल को मलहूज रख कर आपने माह रमजानुल मुबारक के खलील मुद्दत में मुकम्मल हाफिज कुरान फरमा लिया। आपने अपनी तिरसठ साल जिंदगी में तकरीबन 1200 किताबें दीनी के सानिफ फरमाई। सबसे मशहूर व मारूफ किताब अल अताया अल नबिया, जो 12,000 सफात पर मुश्तमिल है, जिसमें सिर्फ फतवे मौजूद है। आपका विसाल 25 सफरुल मुजफ्फर 1340 हिजरी को बरेली शरीफ में हुआ। 23 और 25 सफरुल मुजफ्फर को आपका उर्स शरीफ बरेली शरीफ के महले सौदागरान में अजीम शान पैमाने पर मुनक्किद होता है। तेलंगाना हुकूमत की जानिब से खवातीन को बदकमा साड़ियों की फ्राहमी अमल में लाने की बिना पर बीजेपी व कांग्रेस पार्टी से वाबस्ता कायदीन की बनावटी बातों को मजायका खैर करार दिया। पीयूसी कमेटी चेयरमैन आर्मर एमएलए जीवन रेड्डी। आर्मर यूनियन असेंबली पीयूसी कमेटी चेयरमैन जीवन रेड्डी ने दौरा करते हुए आर्मर मंडल परिषद दफ्तर के हाथे और शहर के बालाजी फंक्शन हॉल में मुनाकिदा बदकमा साड़ियों की तकसीम प्रोग्राम में शिरकत करते हुए तेलंगाना हुकूमत की जानिब से फ्राहम करदा बदकमा साड़ियों की खवातीन में फ्राहमी अमल में लाते हुए कहा कि तेलंगाना हुकूमत के दौरे इख्तदार में हैंडलूम से वाबस्ता वर्कर्स को रोजगार फ्राहम करते हुए 276 किस्म की साड़ियों की तैयारी अमल में लाकर हर एक खवातीन को साड़ियों का तोहफा देने की बिना पर अपोजिशन जमातों से वाबस्ता कायदीन को तरक अजम नहीं होने का इंकशाफ किया। इस प्रोग्राम में ZPTC संतोष 18 मौजूद के सरपंच MPTC म्यूनसिपल काउंसिलर मंडल परिषद दफ्तर के मेम्बरान म्यूनसिपल अहदेदारान TRS कायदीन ने शिरकत की। విజయవంతం చేసినటువంటి అందరికి కూడా చేతులు ఎత్తు, ప్రతి ఒక్కరికి హృదయపూర్వక పాదాభివందనలు తెలియజేస్తున్నాం. ఈరోజు చాలా సంతోషంగా ఉంది. బతుకమ్మ చీర అంటే ఒక సెంటిమెంట్, ఒక అన్న బతుకమ్మకి తెలంగాణలో ఒక చెల్లెకు చీర ఇస్తారు, కానీ అట్లాంటి చీరను కొనుక్కోని పరిస్థితిలో తెలంగాణలో చాలా మంది ఉన్నారని చెప్పి గ్రహించి గౌరవ ముఖ్యమంత్రి కేసీఆర్ గారు నిన్నటి నుంచి ఒక కోటి చీరలు నా అక్క చెల్లెలకు నా బిడ్డలకు నా తోబుట్టులకు ఇస్తాం, మా ప్రతి ఒక్కరికి ఇస్తామని ఆర్మూర్ పట్టణంలో దాదాపుగా 22,800 మందికి 36 వార్డులలో 6 గజాల చీరలు మరియు 9 గజాల చీరలు 289 డిజైన్లతో
नई नस्ल को मशालेरा हयात हजरत मौलाना सैयद वलीउल्लाह खासमी साहब अजीम शान जलसियाम व रस्म इजराई रिसाला फैजान वलीउल्लाह से हजरत मौलाना हाफिज पीर शब्बीर अहमद साहब सदर जमीयत उलमा तेलंगाना व आंध्रा व दीगर उलमाए दीन के खिताबात। मरहूम हजरत मौलाना सैयद वलीउल्लाह खासमी साहब जिन्होंने अपनी पूरी जिंदगी कौम व मिलत के मसाइल को हल करने व दीन की तबलीग में गुजार दी, इनकी हयात जिंदगी में कई मसाइल आए लेकिन इन्होंने कभी हार नहीं मानी और कौम व मिलत की फलाह बहबूद के लिए कई इदारे का क्याम अमल में लाया। इनकी हयात में ही इनकी जेर निगरानी कई दीनी मदारिस व फलाही तंजीमों का क्याम अमल में लाया गया और आज इनके नजरियात को अवाम तक फैलाते हुए इनकी जानिब से आगाज करदा मिशन को आगे ले जाने के लिए खादिम दारुलूम बिचकुंदा जनरल सेक्रेटरी जमीयत उलमा बिचकुंदा मौलाना मोहम्मद रिजवान खासमी व इनके साथ ही मौलाना मोहम्मद अरशद अली खासमी, मौलाना मोहम्मद महबूब खासमी, मौलाना मोहम्मद रब्बानी खासमी की जानिब से सामाही रिसाला फैजान वलीउल्लाह शाय किया गया जिसकी रस्मी इजराई हजरत मौलाना हाफिज पीर शब्बीर अहमद साहब सदर जमीयत उलमा तेलंगाना व आंध्रा के हाथों इदारा मजहर उलूम ट्रस्ट अटो नगर निजामाबाद में अमल में लाई गई जिसमे बाहिसियत मेहमान खुसूसी हजरत मौलाना अमीरुल्लाह खान महबूब नगर, हजरत मौलाना अहमद अब्दुल रहमान अजहरनगर, हजरत मौलाना लैक अहमद कासमी साहब, हाफिज पीर खलील अहमद साबिर जनरल सेक्रेटरी जमीयत उलमा तेलंगाना व आंध्रा, सैयद समीउल्लाह नाजिम इदारा मजहर उलूम ट्रस्ट आटोनगर ने बहसियत मेहमान खसूसी शिरकत की। इस इजलास की निजामत मौलाना अब्दुल कयूम शाकरुल कासमी साहब जनरल सेक्रेटरी जमीयत उलमा निजामाबाद ने की। इस मौके पर इन्होंने कहा की हजरत सैयद मौलाना वलीउल्लाह कासमी साहब की हयात जिंदगी को नौजवान मिसाल राह बनाते हुए कौम व मिलत की फलाह बहबूद के लिए बेलोस बेबाक अंदाज में काम करे। इसी तरह किताब के तहरीक करदा अफराद की खिदमात की इन्होंने सताइश की। आज बरोज इतवार 3 अक्टूबर बवक्ते 2 बजे दिन एक सेमाही मजल्ला फैजान वलीउल्लाह के नाम से इसका रस्मी इजरा अमल में आया और ये पर्चा हज़रत मौलाना मोहम्मद रिजवान कासमी और उनके दीगर रफ़का मौलाना अरशद अली और नायब मुदीर में मौलाना महबूब कासमी और उमर रब्बानी और मजलिस इदारत में कुछ लोग हैं इनके ज़ेर निगरानी और ज़ेर सरपरस्ती ये पर्चा इंशाअल्लाह हर माह पाबंदी के साथ निकलेगा। इस पर्चे के अंदर ख़ास तौर से ये पर्चा जो मंसूब है ये इस शहर के बल्कि रियासत के हद तक हज़रत मौलाना वलीउल्लाह साहब रहमतुल्लाह अलैह के फैज़ान को आम करने के लिए या उनके पैगाम को आम करने के लिए उनके छोड़े हुए मिशन को पूरा करने के लिए ये पर्चा मौलाना रिजवान साहब ने हिम्मत की है। अल्लाह ताला उनको भी जज़ाए खैर दे, उनके साथियों को जज़ाए खैर दे और इसके ज़रिए से दीन की नशर इशात हो और हक का पैगाम लोगों तक पहुँचे और अल्लाह ताला इसको अपनी रज़ा का ज़रिया बनाए। चीफ मिनिस्टर केसीआर गरीबों में त्यौहार की खुशियों को दुबाला करने के लिए नए कपड़ों की तकसीम का रियासत भर में आगाज करने का पीयूसी कमेटी चेयरमैन आर्मर मिले जीवन रेड्डी ने किया इजहार। नंदीपेट मंडल के मुकाम पर एमपीपी वगड़ी संतोष व मुकामी सरपंच के जेर निगरानी में मुनाकिदा बदकमा साड़ियों की फ्राहमी पर मबनी प्रोग्राम में मेहमान खसूसी के तौर पर पीयूसी कमेटी चेयरमैन आर्मर एमएलए जीवन रेड्डी ने शिरकत करते हुए रियासती हुकूमत की जानिब से फ्राहम करदा बदकमा साड़ियों व कल्याण लक्ष्मी और शादी मुबारक चेक्स की मुस्तहकीन में तकसीम अमल में लाई गई। इस मौके पर पीयूसी कमेटी चेयरमैन आर्मर एमएलए जीवन रेड्डी ने खिताब करते हुए कहा कि तेलंगाना हुकूमत के बरसर इख्तदार पर आने के बाद चीफ मिनिस्टर केसीआर की कामयाब तरीन क़यादत में तमाम तबकात से ताल्लुक रखने वाले अवाम को मुख्तलिफ तरक्याती फलाही स्कीमात के तहत फायदा पहुँचाने के बाइस बीजेपी से बंडी संजय और कांग्रेस से रेवंत रेड्डी बौखलाहट का शिकार होने का इजहार किया। इस प्रोग्राम में ZPTC मौजे के MPTC व दीगर मौजूद के सरपंच MPTC अवामी नुमाइंदे TRS कायदीन व दीगर ने शिरकत की। रियासती असम्बली स्पीकर बोचराम श्रीनिवास रेड्डी ने दौरा करते हुए वर्नी मार्केट कमेटी में कई तरक्याती कामों का इफ्तिताह अमल में लाया। रियासती असम्बली स्पीकर पोचूराम श्रीनिवास रेड्डी ने दौरा करते हुए वर्नी मार्केट कमेटी के कई तरक्याती कामों का इफ्तिताह अमल में लाते हुए वर्नी कोटगिर
रुद्रुर मौसरा चंदूर वर्नी मंडल से मुतालिका खवातीन में बदकमा साड़ियों की फ्राहमी अमल में लाई गई। इस मौके पर स्पीकर परशुराम श्रीनिवास रेड्डी ने खिताब करते हुए कहा कि रियासती वज़ीर-ए-आला KCR की कामयाब तरीन क़यादत में रियासत तेलंगाना तरक्की की जानिब गामजान होने का इजहार करते हुए कहा कि ज़रई मैदान में पहला मुकाम पंजाब के बाद रियासत तेलंगाना को हासिल होने का इजहार किया। इन्होंने कहा कि तेलंगाना हुकूमत के बरसर इख्तदार पर आने के बाद मार्केट कमेटी की तरक्की के लिए हर मंडल में एक मार्केट कमेटी का क्याम अमल में लाने का इंकशाफ किया। 2 लाख मेट्रिक टन गोडाउन निर्मित मन तेलंगाना लो धाया उत्पत्ति राष्ट्र नंबर वन पंजाब उंटे इला तेलंगाना राष्ट्रम ई तक्कुव समयंलोने पंजाब नुंचि इला नंबर वन अयिंदि देशंलोने तेलंगाना राष्ट्रम तेलंगाना नंबर वन उंटे तेलंगाणालो नंबर वन बांसवाड़ा कॉन्फरेंस उंदि बांसवाड़ा कॉन्फरेंस लो वर्नी मंडलम नंबर वन रैतु अप्पुल ऊडु नुंचि बयट पड़ालि సొంత పెట్టుబడి పెట్టి సొంత వ్యవసాయం చేసుకునేటువంటి రోజు రావాలనేదే మన ముఖ్యమంత్రి KCR గారి ఉద్దేశం। अपने हल्के असम्बली की तरक्की के लिए फंड्स की मंजूरी व जारी तरक्याती कामों को रियासती वजीर विमला प्रशांत रेड्डी मुतहदा जिले निजामाबाद MLC के कविता RTC चेयरमैन बाजेटी गोवर्धन को MLA शकील आमिर व PEC कमेटी चेयरमैन जीवन रेड्डी MLA बीगाला गणेश गुप्ता ने करवाया वाकिफ व फंड्स की मंजूरी के लिए की नुमाइंदगी। असम्बली इजलास के मद्देनजर बोधन रुकन असम्बली शकील आमिर PUC कमेटी चेयरमैन अर्बन MLA जीवन रेड्डी व अर्बन रुकन असम्बली बीगाला गणेश गुप्ता ने रियासती वजीर इमारत और शौरा वेमला प्रशांत रेड्डी मुतहदा जिले निजामाबाद MLC के कविता से मुलाकात करते हुए इनके अपने हलके की तरक्की के लिए फंड्स की मंजूरी अमल में लाने की नुमाइंदगी करते हुए जारी तरक्याती कामों के मुतालिक वाकिफियत हासिल करवाई। माकलूर मंडल के दफ्तर में PUC कमेटी चेयरमैन आर्मन MLA जीवन रेड्डी ने रियासती हुकूमत की जानिब से फ्राहम करदा बदकमा साड़ियों की खवातीन में तकसीम अमल में लाई। माकलूर मंडल के दफ्तर में PUC कमेटी चेयरमैन आर्मन MLA जीवन रेड्डी ने रियासती हुकूमत की जानिब से फ्राहम करदा बदकमा साड़ियों की खवातीन में तकसीम अमल में लाते हुए कहा कि चीफ मिनिस्टर KCR सदे गुरबत से ताल्लुक रखने वाले गरीब अवाम की तरक्की के लिए कई बेहतरीन स्कीमात को मुतारफ करवाते हुए तमाम तबका से ताल्लुक रखने वाले अवाम को रास तौर पर फायदा पहुँचाने का इजहार किया और बताया कि तेलंगाना हुकूमत की जानिब से हर साल की तरह इस साल भी 18 साल की उम्र मुकम्मल करने वाले हर खातून और बच्चियों को साड़ी का तोहफा देने का इजहार किया। इस प्रोग्राम में ZP चेयरमैन विठल राव MPP मास्टर प्रभाकर व दीगर ने शिरकत की। ఏ తల్లి చెల్లి నెత్తి మీద బిడ్డ పోకుండా గందరగోళి వేడి చేయకుండా ప్రతి ఇంటికి నల్ల దిత్తే నీళ్ళు ఇస్తున్న దమ్మున ముఖ్యమంత్రి మన ముఖ్యమంత్రి KCR గారు కాంగ్రెస్ బిజెపి కరవడం మేమంతా ఇచ్చిన బాబు ఇయ్యలేం 50 ఏళ్ళు నిన్న వాళ్ళందరికీ కూడా 2016 పింఛన్ ఇంకొక 7 లక్షల మందికి అది తొందరలోనే రాబోతున్నాయని। 101 मौजूदात में TRS कमेटियों की तश्किल मुकम्मल। हल्के असम्बली बोधन के 10 मौजूदात में TRS पार्टी मुकामी कमेटियों की तश्किल के काम मुकर्रा तारीख 1 अक्टूबर को मुकम्मल कर ली गई और आज MLC जिले निजामाबाद के कविता और MLA बोधन शकील आमिर ने तेलंगाना भवन हैदराबाद पहुंचकर इंचार्ज सेक्रेटरी कार्तिक रेड्डी को नामजद सदर की फहरिस्त हवाले की। इस मौके पर बोधन के सीनियर कायद अब्दुल रजाक भी मौजूद। एक नज़र वक्फे पर। सिंध शॉपिंग मॉल फेस्टिवल कलेक्शंस तो मी मुंदुकु वच्चिंदी सिंध शॉपिंग मॉल ई दसरा दीपावली पंडुगलकु मरिंत शोभनु चेकूर्चेवी मा वस्त्रालु कल्लु चेदिरे वैभोगालु एनलेनि वस्त्र संपदलु नी मनसिक स्वर्गम स्वर्गम अतिवलकु पट्टु चीरलु शॉपिंग मॉल 50% स्पेशल डिस्काउंट सेल
అందరం కోరుకునే సింత్ షాపింగ్ మాల్ ఇక అతిపెద్ద ఫెస్టివ్ సేల్ కి రెడీ. మీరు రెడీయేనా? అయితే విచ్చేయండి సింత్ షాపింగ్ మాల్, గాంధీ చౌక్, నిజామాబాద్. ఫోన్ 08462222590. वक्फे के बाद आपका दोबारा इस्तेमाल है। वेलपुर मंडल पड़गल देहात में चीफ मिनिस्टर रिलीफ फंड से मंजूर करदा CMRF चेक्स की TRS कायदीन के हाथों मुस्तहकिन में फ्राहमी अमल में लाई गई। वेलपुर मंडल पड़कल देहात में रियासती वजीर विमला प्रशांत रेड्डी की काविशों के सबब CM रिलीफ फंड से मंजूर करदा CMRF चेक्स की जरई मार्केट कमेटी चेयरमैन के चिन्ना रेड्डी के हाथों मुस्तहकिन में तकसीम अमल में लाई गई। इस मौके पर इन्होंने खिताब करते हुए कहा कि तेलंगाना हुकूमत के दौर इख्तदार में चीफ मिनिस्टर KCR की जानिब से गरीब अवाम को मियारी इलाज व मुआलजा फ्राहम करने के लिए CMRF चेक्स की फ्राहमी अमल में लाने का इजहार किया और बताया कि रियासती वजीर विमला प्रशांत रेड्डी की कामयाब तरीन काविश के सबब मुस्तहकिन में CMRF चेक्स की फ्राहमी अमल में लाने का इंकशाफ किया। इस प्रोग्राम में सरपंच वर्षिनी राजकुमार, मार्केट कमेटी चेयरमैन के चिन्ना रेड्डी, सोसाइटी चेयरमैन हनुमंता रेड्डी, मौजे के सदर महशन, नायब सरपंच श्रीनिवास और दीगर ने शिरकत की। आ रोज नुंचे मरी अल्ला रैतु को कावाल्सिंदि एंदि अने रैतु बांधवुडु काबट्टि मल्ला ई रोजु 24 गंटल करंट कालेश्वरं नीळ्ळु रैतु बंधु कल्याण लक्ष्मी शादी मुबारक ఇలాంటి పథకాలే కాకుండా మరి ఇలా ఆడపిల్ల పుడితే కానీ మగ పిల్ల పుడితే కానీ पेट्रोल की कीमत में इजाफे का सिलसिला जारी। 25 पैसे का ताज़ा इजाफा आदिलाबाद में सबसे ज्यादा कीमत। हैदराबाद में पेट्रोल की कीमत में मुतवादर इजाफे का सिलसिला जारी है। शहर में अभी तक पेट्रोल की कीमत में तकरीबन 10 रुपए का इजाफा हो चुका है। जुम्मा के दिन पेट्रोल की कीमत में मामूली इजाफा हुआ, जिसके नतीजे में फी लीटर पेट्रोल की कीमत 105.96 रुपए हो चुकी है। गुज़िश्ता 10 दिनों से पेट्रोल की कीमत 105 से 106 रुपए के दरमियान है। जुम्मा को पेट्रोल की कीमत में फी लीटर 25 पैसे का इजाफा हुआ है। एक दिन कबल पेट्रोल की कीमत फी लीटर 105.71 रुपए थी। हिंदुस्तान पेट्रोलियम के स्पीड ब्रांड पेट्रोल की कीमत फी लीटर 109.52 रुपए है, जबकि डीजल की कीमत 98.35 रुपए फी लीटर है। डीजल की कीमत में गुज़िश्ता 10 दिनों के दौरान 5 मरतबा इजाफा दर्ज किया गया। दीगर शहरों में आदिलाबाद पेट्रोल की कीमत में सरफहरिस्त है, जहां फी लीटर पेट्रोल 108.2 रुपए में फरोख्त किया जा रहा है। 1 अक्टूबर को कई मेट्रोपॉलिटन शहरों में पेट्रोल की कीमत में इजाफा हुआ। मुंबई में पेट्रोल 107.68 रुपए फी लीटर है, जबकि बेंगलुरु में 105.15 रुपए है। मगरबी बंगाल के कोलकाता में जुमा के दिन पेट्रोल की कीमत 102.15 रुपए, जबकि दिल्ली में 101.66 रुपए दर्ज की गयी। म्यूनिसिपल चेयरमैन मलेला राजश्री लक्ष्मण के हाथों खवातीन में बदकमा साड़ियों की तकसीम। चीफ मिनिस्टर KCR की जानिब से बदकमा त्यौहार की मुनासिबत फ्राहम करदा बदकमा साड़ियों को म्यूनिसिपल चेयरमैन मलेला राजश्री लक्ष्मण के हाथों खवातीन में तकसीम अमल में लाई गई। इस मौके पर इन्होंने कहा कि हुकूमत तेलंगाना की जानिब से हर साल बदकमा तकरीब के मौके पर पूरी रियासत तेलंगाना के राशन कार्ड होल्डर्स को 18 साल की उम्र की लड़कियों से लेकर बड़ी से बड़ी उम्र की खवातीन को साड़ियों का तोहफा देने का इंकशाफ किया। इस प्रोग्राम में मुख्तलिफ वार्ड से वाबस्ता काउंसलर्स ने शिरकत की। रियासत तेलंगाना के अजला और हैदराबाद में दर्ज हरारत में इजाफा। 3 से 10 अक्टूबर पर अजला और शहर में हल्की और तेज बारिश की पेशकशी। रियासत तेलंगाना के बेशतर अजला बिलखसूस दोनों शहरों हैदराबाद व सिकंदराबाद में गुज़िश्ता 1 हफ्ते से जारी मौसम में आज अचानक तब्दीली रिकॉर्ड की गई है और दर्ज हरारत में इजाफे के साथ गर्मी की शिद्दत में इजाफा देखा गया है। महकमे मौसमियात की जानिब से जारी करदा तफसीलात के मुताबिक शहर हैदराबाद में जुम्मा के दिन मुतल्ला मुकम्मल साफ होने के साथ दर्ज हरारत 33.5 डिग्री सेल्सियस तक पहुंचने के सबब गर्मी की शिद्दत में इजाफा रिकॉर्ड किया गया है और आइंदा 2 यौम के दौरान भी गर्मी की शिद्दत में इजाफे के इम्कान है। महकमे मौसमियात की जानिब से की गई पेश कयासी के मुताबिक जुमेरात की रात देर गए दोनों शहरों में हल्की और तेज बूंदाबांदी रिकॉर्ड की गई, लेकिन जुमा की सुबह से मतला साफ रहा। माहिरीन मौसमियात के मुताबिक 3 अक्टूबर से 10 अक्टूबर दौरान रियासत तेलंगाना के कई अजला और शहर हैदराबाद में हल्की और तेज बारिश का इम्कान है। महकमे मौसमियात
अहदेदारों ने बताया कि तेलंगाना के अजला बिलखसूस शहर हैदराबाद में गर्मी की शिद्दत के सिलसिले में बताया गया कि गुज़िश्ता एक हफ्ते के दौरान वक्फे वक्फे से बारिश और मतला बरालुद होने के बाद धूप की शिद्दत और तौबत में इजाफे के सबब गर्मी की शिद्दत में इजाफा रिकॉर्ड किया जा रहा है। माहिरीन मौसमियात की जानिब से आइंदा हफ्ते के दौरान दोबारा बारिश और मतला बरालुद रहने के इम्कान जाहिर किए जा रहे हैं। साल 2019 और 2020 में मुंतखब तुलबा हुनूस फीस से महरूम, रकूमात के अदम इजराए से तुलबा और औलियाए तुलबा परेशान, चीफ मिनिस्टर चाहे तो एक दिन में हो सकता है ऐलान, सरपरस्तों का एखान। अखलती तुलबा को बैरूनी ममालिक की बाविखार यूनिवर्सिटी से हुसूल आला तालीम के लिए चीफ मिनिस्टर के सी आर की ज़ेर क़ियादत टीआरएस हुकूमत ने खसूसी चीफ मिनिस्टर्स और ओवरसीज स्कॉलरशिप स्कीम शुरू की, जिससे हजारों अखलती बिलखसूस मुस्लिम तुलबा को गैर मामूली फ़ायदा हुआ। चीफ मिनिस्टर के सी आर के बारे में मशहूर है कि वो रियासत में ऐसी स्कीमात मुतारफ करवाते हैं जिसका मुल्क की दूसरी रियासतों की हुकूमतें तसव्वुर भी नहीं कर सकती। इनकी स्कीमात से समाज के गरीब और ज़रूरतमंद को बहुत ज्यादा फायदा पहुंचता है। इस सिलसिले में शादी मुबारक और कल्याण लक्ष्मी स्कीम की मिसाल भी पेश की जा सकती है, लेकिन चीफ मिनिस्टर्स ओवरसीज स्कॉलरशिप स्कीम की बात ही कुछ और है। इस स्कीम ने हजारों मुस्लिम वालिदैन के चेहरों पर मुस्कुराहटें बिखेर दी। चीफ मिनिस्टर्स ओवरसीज स्कॉलरशिप स्कीम के तहत हर साल महकमे अखलती बहबूद दो मरतबा ऑनलाइन दरख्वास्त तलब करता है और इस स्कीम के तहत हर साल बैरूनी ममालिक की बाविखार यूनिवर्सिटीज में 500 अखलती तुलबा दाखिले हासिल करते हैं और हुकूमत 20 लाख रुपए फ्राहम करती है। लेकिन अफसोस की बात यह है कि साल 2019 में दरख्वास्तों के अदखाल का जो दूसरा मौका अगस्त दिसंबर दिया गया, इस मौके से इस्तीफादा करते हुए जिन तुलबा ने ऑनलाइन दरख्वास्तें दाखिल की थी और जिनका बैरूनी यूनिवर्सिटीज में दाखिला हो चुका था और जिनका इस स्कीम के तहत सिलेक्शन भी अमल में आया था, अभी तक फीस की रकम नहीं मिल पाई। पहली बार अदायगी के तौर पर 20 लाख रुपए में से 10 लाख रुपए अभी तक अदा नहीं किए गए। इसी तरह साल 2020 के पहले और दूसरे मौके ऑनलाइन दरख्वास्तों के अदखाल के बाद जिन तुलबा का इंतखाब अमल में आया और वो हुसूल आला तालीम के लिए बैरून मुल्क जा भी चुके हैं, इन्हें भी अभी तक कोई रकम हासिल नहीं हुई। मजीद बड़ा ये कि साल 2021 के ऑनलाइन दरख्वास्तों की तारीख का अभी तक ऐलान भी नहीं किया गया, जिससे तुलबा और औलिया तुलबा काफी परेशान है। इस स्कीम से इस्तीफादा करने वाले तुलबा मालदार घरानों से ताल्लुक नहीं रखते बल्कि तमाम का महदूद आमदनी के हामिल खानदानों से ताल्लुक होता है। ऐसे में वो कर्ज हासिल करके अपने बच्चों को बैरून मुल्क रवाना करते हैं इस उम्मीद के साथ के हुकूमत की जानिब से रकम की फ्राहमी पर वो कर्ज अदा कर देंगे। चीफ मिनिस्टर के सियार अगर ठान ले तो सिर्फ एक दिन में इन तुलबा को दी जाने वाली रकम जारी की जा सकती है, क्योंकि दलित बंधु स्कीम के तहत सिर्फ हुजूराबाद असम्बली हल्के के दलितों के लिए रियासती हुकूमत ने अंदरून 15 यौम 2000 करोड़ रुपए से ज्यादा रकम जारी की थी। बहरहाल फिक्रमंद तुलबा के परेशान वालदेन चीफ मिनिस्टर से ये दरख्वास्त करने लगे हैं कि वो चीफ मिनिस्टर्स ओवरसीज स्कॉलरशिप स्कीम के तहत साल 2019 के दूसरे सेमेस्टर 2020 के दोनों सेमेस्टर्स के तुलबा के लिए रकम जारी करे, साथ ही 2021 के लिए दरख्वास्तें दाखिल करने की नई तारीख का ऐलान करे। टीका अंदाजी के मामले में तेलंगाना का नया संगमेल, रियासत में 2.5 करोड़ अवाम को सिंगल डोज वैक्सीन दिया गया, महकमे सेहत का बुलेटिन। तेलंगाना में टीका अंदाजी की खसूसी मुहिम कामयाबी से जारी है। महकमे सेहत के अहदेदारों ने बताया कि ताहल रियासत में 2.5 करोड़ अवाम को कोरोना वैक्सीन के सिंगल डोज दे दिए गए हैं। रियासत में अहल अफराद को टीका देने के लिए महकमे सेहत की जानिब से खसूसी मुहिम चलाई जा रही है, जिसके बायस रियासत तेलंगाना ने टीका अंदाजी के मामले में एक नया संगमेल पार किया है। महकमे सेहत के अहदेदारों ने बताया कि तेलंगाना में कोरोना टीका हासिल करने के 2.88 करोड़ अवाम अहल है, इनमें जुम्मा तक 2.50 करोड़ अवाम को सिंगल डोज वैक्सीन दे दिया गया है। इसी तरह तेलंगाना में 87% टीका अंदाजी मुकम्मल हुई है। अभी तक रियासत में 1,18,95,430 अवाम ने कोरोना वैक्सीन का पहला डोज लिया है और 68,37,327 अवाम ने दूसरा डोज लिया है। महकमे सेहत ने एक बुलेटिन जारी करते हुए बताया कि रियासत में 18 से 44 साल के दरमियान उम्र वाले 1,03,812 अवाम ने पहला डोज लिया है, जबकि 26,78,710 अवाम ने दूसरा डोज हासिल किया है। 45 साल से ज्यादा उम्र के 1,11,59,000
142 अवाम ने पहला डोज लिया है। महकमे सेहत के अहदेदारों ने बताया कि कम अज कम सिंगल डोज हासिल करने वाले हेल्थ वर्कर्स की तादाद 5.42 लाख है, जबकि फ्रंट लाइन वर्कर्स की तादाद 5.48 है। शादी मुबारक स्कीम की जिले में हजारों दरख्वास्तें ज़ेर इल्तवा, गैर जरूरी ताखिर की वजह से दरख्वास्त गुजारों में तशवीश और बेचैनी। शादी मुबारक स्कीम के तहत जिले निज़ामबाद के 3 डिवीजनों निज़ामबाद, बोधन, आर्मर में दाखिल करदा दरख्वास्तें कसीर तादाद में ज़ेर इल्तवा है। सारे जिले में हजारों दरख्वास्तें ज़ेर इल्तवा रहने से दरख्वास्त गुजार तशवीश ज़दा है और जल्द अज जल्द रकम की इजराई का मुतालबा कर रहे हैं। यहाँ इस बात का तज़किरा ज़रूरी होगा कि हुकूमत तेलंगाना की जानिब से फ़िलवक्त सिर्फ शादी मुबारक स्कीम को ही रकूमात इजरा की जा रही हैं, दूसरी तमाम स्कीमात को फंड दस्तियाब नहीं हो रहा है। वाहिद शादी मुबारक स्कीम के लिए फंड इजरा किए जाने में भी गैर जरूरी ताखिर की वजह से दरख्वास्त गुजारों में तशवीश और बेचैनी का इजहार किया जा रहा है। जिस वक्त शादी मुबारक स्कीम का आगाज किया गया था, हुकूमत तेलंगाना ने लड़की की शादी से कबल ही रकम इजरा करने का ऐलान किया था, लेकिन गुजरते वक्त के साथ साथ ये स्कीम लापरवाही का शिकार हो रही है। लड़की की शादी हुए कई माह गुजर जाने के बावजूद रकम इजरा न किए जाने से दरख्वास्त गुजारों में अफसोस का इजहार किया जा रहा है। शादी मुबारक स्कीम के तहत पहले दरख्वास्त गुजारों को रास्त तौर पर रकम जारी की जाती थी, लेकिन हुकूमत ने इस स्कीम को अराकिन असम्बली से मुंसलिक करते हुए मंजूरा चेक्स पर मुतालिका रुकन असम्बली की दस्तखत को लाजमी करार दिया, जिसके बाद से मस्कुरा स्कीम के चेक्स की इजराई में गैर जरूरी ताखिर हो रही है। अराकिन असम्बली इस जानिब तवज्जो देते हुए शादी मुबारक स्कीम के दरख्वास्त गुजारों को जल्द अज जल्द रकूमात की इजराई को यकीनी बनाए ताकि दरख्वास्त गुजारों में पाई जाने वाली बेचैनी व तशवीश को दूर किया जा सके। PRTU जिले सदर के तौर पर पी मोहन रेड्डी व जनरल सेक्रेटरी की हैसियत से वेंकटेश गौड का इंतखाब अमल में लाया गया। जिले निज़ामबाद के राजीव गांधी ऑडिटोरियम में मुनाक़िद इंतखाबात में PRTU जिले सदर के तौर पर पुद्दू तूरी मोहन रेड्डी व जनरल सेक्रेटरी के तौर पर वेंकटेश गौड का इंतखाब अमल में लाया गया। इस प्रोग्राम में मेहमान खसूसी के तौर पर रियासत के जनरल सेक्रेटरी बरेली कमलाकर राव ने शिरकत करते हुए कहा कि असातिज़ा साहिबीन से वाबस्ता मसाइल को हल करने की कोशिश करने का इजहार किया। मंडल कार्यवर्ग सभ्युलकु नन्नु अभिमानिंचि नाकु आशीस्सुलु अंदिंचिनटुवंटि प्रति नायकुडिकि प्राथमिक सभ्युडिकि नेनु शिरस्सु वंचि नमस्कारं तेलियजेस्तुन्नानु। नेनु एक्कडिकि वेल्लिना अन्ना ईसारि नी गेलुपु कायं। नंदीपेट उमेड़ा ब्रिज गोदावरी नदी में राजस्थान से ताल्लुक रखने वाले 3 नौजवान गरखाब, मुकामी अवाम ने 1 नौजवान को किया महफूज। महकमे पुलिस की जानिब से दोनों नौजवानों की तलाश जारी। नंदीपेट मंडल मौजे उमेड़ा के मुस्तकर पर वाकई उमा महेश्वरा मंदिर के करीब मौजूद गोदावरी नदी में केदारा देवसी 28 साल व हीराराम 30 साल दो नौजवान गरखाब होने पर पुलिस मुलाजमन की जानिब से तलाश शुरू की गई। इस हादसे से मुतालिक तफसीलात कुछ इस तरह से। नंदीपेट मंडल के मुकाम पर मुखीम रियासत राजस्थान से ताल्लुक रखने वाले 6 नौजवानों ने आज इतवार होने के पेश नजर गोदावरी की दिलकश मनाजिर से लुत्फानंदोज होने के लिए उमेड़ा उमा महेश्वरा मंदिर के पास मौजूद पुल के पास पहुंचते हुए पानी नहाने के दौरान 3 नौजवान पानी के लहरों में गरखाब हुए। इस मुकाम पर मौजूद दीगर अफराद की चीख व पुकार सुनकर मुकामी नौजवानों ने 3 नौजवानों की जान बचाने की कोशिश की, लेकिन 1 नौजवान की जान बचाने में कामयाबी हुई। हासिल करदा इत्तला पर पुलिस मुलाजमीन मौके वारदात पर पहुँच कर तलाशी शुरू करते हुए केस बुक करके तहकीकात करने का ईसाई शोभन बाबू ने किया इंकशाफ। इख्तिताम से खब नजर डालते हैं आज के हम सुर्खियों पर। अपने अपने हलके असम्बली के मसाइल के हल के लिए एमएलए शकील आमिर, अर्बन एमएलए बेगाला गणेश गुप्ता व पीयूसी कमेटी चेयरमैन जीवन रेड्डी की रियासती वजीर वेमला प्रशांत रेड्डी, एमएलसी के कविता व आरटीसी चेयरमैन पाज रेड्डी के साथ इजलास का इनेकार। एक सौ 103 उर्से आला हजरत का शहनिज़ामबाद में जोश व खरोश के साथ इनेकाद, मुख्तलिफ मदारिस में दीनी महफिलों का अहतमाम, किए गए कई कार्य खैर के काम अंजाम। धान की पैदावार में पूरी रियासत में बांसवाड़ा को पहला मुकाम हासिल, रियासती असम्बली स्पीकर पोचराम सिंह निवास अडी, इन्होंने वर्नी एएमसी में तरक्याती कामों का किया आगाज़।
हजरत मौलाना सैयद वलीउल्लाह कासमी साहब की हयात जिंदगी नौजवान के लिए मशाल राह, नई नस्ल को इनकी हयात से वाकिफ करवाने के लिए रियासती सदर हजरत मौलाना हाफिज पीर शब्बीर अहमद साहब के हाथों सामाही रिसाला फैजान वलीउल्लाह का आगाज। नंदीपेट उमेड़ा ब्रिज गोदावरी नदी में राजस्थान से ताल्लुक रखने वाले 3 नौजवान गरखा, मुकामी अवाम ने 1 नौजवान को किया महफूज। महकमे पुलिस की जानिब से दोनों नौजवान की तलाश जारी। टीआरएस की इसकी मौत से एक जानिब रेवंत रेड्डी तो दूसरी जानिब बंडी संजय बौखलाहट का शिकार, पीयूसी कमेटी चेयरमैन आरबुन एमएलए जीवन रेड्डी। आज के लिए फिलहाल इतना ही, इंशाल्लाह मज़ेदार खबरों के साथ हम फिर मिलेंगे। दे इजाज़त, अल्लाह हाफिज़।